दिवाकर जी आपके लिए बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन है। अगर रिंगटोन अच्छा लगे तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दिवाकर जी कहाँ हैं? आपकी जीएफ कॉल कर रही है, कृपया कॉल अटेंड करें। दिवाकर जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। दिवाकर जी आपका फ़ोन आया है, कृपया कॉल रिसीव करें। आपकी जीएफ कॉल कर रही है, दिवाकर जी प्लीज़ पिकअप द कॉल।